नमस्कार साथियों। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। आज मैं जिस विषय पर चर्चा करने जा रहा हूँ उसको किसी एक विषय तक सीमित रखने का प्रयास नहीं है। आज चर्चा कई विषयों को छूने का प्रयास करेगी। किसानों की समस्या, गरीबी, भूखमरी और उसके बाद इंसान की जीवटता, अभाव में भी कैसे वो उत्सव को उस तरह से मनाता है, उसके लिए कैसे अपने आप को संजोता है, छोटी छोटी खुशियाँ कैसे उस आदमी या उस परिवार या उन लोगों को जागृत करती हैं, उत्साहित करती हैं, इन्हीं भावों को समाहित करेगी आज की कविता। तो चलिए सुनते हैं। दो रोटी की निपट सफेदी चांद बांध कर सोता है। दो रोटी की निपट सफेदी चांद बांध कर सोता है। एक गली में नंगा बच्चा उस रोटी को रोता है। चांद उतरता कहीं तवे पर, चांद उतरता कहीं तवे पर, कहीं अमावस होता है। एक गली में नंगा बच्चा उस रोटी को रोता है। चांद उतरता कहीं तवे पर बहुत सिंपल सा मतलब है इसका कि कुछ घरों में खाने की कोई कमी नहीं होती, चांद की तरह रोटियां फूली फूली निकलती हैं, और कुछ घरों में तवे का रंग ही भूख बुझाने के लिए पर्याप्त होता है। अमावस की तुलना उसी संदर्भ में की गई है। अगली पंक्तियां, आंचल में सूखे दोस्तन, मैला आंचल मैला सातन, सपनों के कुछ टूटे तारे, आंखों में बसते हैं सारे। आंचल में सूखे दोस्तन, मैला आंचल मैला सातन, सपनों के कुछ टूटे तारे, आंखों में बसते हैं सारे। सीवर की पटियों के ऊपर भारत भाग्य संजोता है। एक गली में नन्हा बच्चा उस रोटी को रोता है। सीवर की पटियों के ऊपर भारत भाग्य संजोता है। ये बहुत गूढ़ पंक्तियां हैं कि अभावों के बीच भारत का भविष्य कैसे उज्जवल होता है, कैसे उन पटियों के ऊपर जहां पर झोपड़ियां लगती हैं वहां से भी अच्छे अच्छे विद्वान और खोजी प्रवृत्ति के नागरिक निकलते हैं जो भारत का भविष्य संजोते हैं। उन्हीं भावों को व्यक्त करने का प्रयास था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एनपीटी की धवल बोरियां, एनपीटी खाद होता है जिसकी सफेद बोरी जनरली लोग कूड़ा कचरा इकट्ठा करने के लिए यूज करते हैं। एनपीटी की धवल बोरियां उजले मन को ढोती हैं। पिछवाड़े की वही झोपड़ी दिन होने को रोती हैं। कहीं रात रोशन ढिबरी से, ढिबरी यानी एक तरह का दिया जो गांवों में अभी भी घरों को रोशन करने के लिए कहीं कहीं पर यूज किया जाता है। उजले मन को ढोती हैं, पिछवाड़े की वही झोपड़ी दिन होने को रोती है। कहीं रात रोशन ढिबरी से, कहीं भाग्य लिपटा कथरी से, कहीं रात रोशन ढिबरी से, कहीं भाग्य लिपटा कथरी से। रेशम पर पैबंद बना एक टाट सांझ को खोता है। रेशम पर पैबंद बना एक टाट सांझ को खोता है। एक गली में नंगा बच्चा उस रोटी को रोता है। खेतों में अब दरक पड़ गए, खेतों में अब दरक पड़ गए, शाखों से पत्ते भी झड़ गए। मैदानों में सूखी घासें, बूंदों को अटकी थी सांसें। ढोर बैल खेती खलिहानी, चिल्लाते थे पानी पानी। आज भी हमारे कृषि प्रधान देश में अधिकांश कृषि वर्षा ऋतु पर ही आश्रित है। नहरों की सुविधाएं कहीं कहीं पर हैं, किंतु अभी भी अधिकांश खेती पानी पर ही, वर्षा से मिलने वाले पानी पर ही आश्रित है। अगर पानी ना गिरे तो कई घरों के चूल्हे अनायास ही बुझ पड़ते हैं, कई किसान आत्महत्या कर लेते हैं। उसी भाव को आगे बढ़ाया गया है कि ढोर बैल खेती खलिहानी, चिल्लाते थे पानी पानी। सूरज की गर्मी झुलसाती, सूरज की गर्मी झुलसाती, कुछ उधार की लपट जलाती। पगड़ी बन फांसी का फंदा, पगड़ी बन फांसी का फंदा। किसान अपनी पगड़ी कभी भी नहीं झुकने देता। जब तक उसकी शरीर में जान है वो अपनी पगड़ी से कभी समझौता नहीं करता। पगड़ी बन फांसी का फंदा, जीवन की लौ कर गई मंदा, जीवन की लौ कर गई मंदा। पर कल की कुछ बात अलग थी, पर कल की कुछ बात अलग थी, रातों में वो रात अलग थी।
टिन के टप्पर पर टप टप हुई, टिन के टप्पर पर टप टप हुई, आंगन में थोड़ी छप छप हुई। झमाझम बरसी तब बरखा, मन में पर कुछ अलग सा डर था। झमाझम बरसी तब बरखा, मन में कुछ अलग सा डर था। क्या ये भी सपना कोई सच था? क्या ये भी कोई सपना सच था? कुछ किसान हंसते थे जाते, कुछ नैनों से नीर बहाते। नीर दुख में निकलता है तो सुख में भी नीरों की ही आशा होती है। आंसू सुख दुख दोनों में ही निकलते हैं। तो कुछ किसान हंसते थे जाते, कुछ नैनों से नीर बहाते। कांधे पर अब हल तन गए थे, कांधे पर अब हल तन गए थे, बैलों के बगने खुल गए थे। खेतों में माटी थी महकी, झोपड़ में जीवन थी बहकी। तवा कटोरा लोटा बल्टी, जब छत छूता है तो हम इन्हीं चीजों को लेकर भागते हैं कि उनको रखा जाए ताकि हमारी फर्श गीली ना हो। मिट्टी की फर्श होती है। तवा कटोरा लोटा बल्टी, देते थे बूंदों को उल्टी। नहीं फिक्र थी चांद चमक की, नहीं फिक्र थी चांद चमक की, रोटी की फिर किसे गरज थी। देखिए, अभावों में भी उत्सव जब आता है तो पेट भले ही भूखा हो, शरीर भले ही नंगा हो, पर उत्सव का माहौल कुछ इस तरह बन जाता है कि आदमी सारे दुख को दूर भूल जाता है। सारी चीजें दूर चली जाती हैं सिवाय उस पल के। नहीं फिक्र थी चांद चमक की, रोटी की फिर किसे गरज थी। बंधी पोटली आटे की तब उछल गिरी चंदा के मुंह पर। बंधी पोटली आटे की तब उछल गिरी चंदा के मुंह पर। दो हाथों की फैल देख लो, इन भूखों की ठेल देख लो। नंगे पेटों का ये जलसा भारत में ही होता है, नंगे पेटों का ये जलसा भारत में ही होता है। एक गली में नंगा बच्चा बिन रोटी के रोता है, दो रोटी की निपट सफेदी चांद बांध कर सोता है। दो रोटी की निपट सफेदी चांद बांध कर सोता है। उम्मीद करता हूं ये पंक्तियां आपको पसंद आई होंगी। अपने भावों से जरूर अवगत कराइएगा कमेंट्स के जरिए। अगर ये पंक्तियां आपको अच्छी लगी, इसे लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा यदि आपने अभी तक नहीं किया। मिलते हैं अगले पन्ने पर, तब तक के लिए धन्यवाद। सादर नमस्कार।